बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वेदर लाइव में हम आपको वेलकम कहते हैं। नाजरीन, आज बुध के रोज़ मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा? आज बारिशों का नया सिलसिला आ रहा है। चंद घंटों बाद फिर से मूसलाधार बारिशें, यालाबारी, आंधियाँ, तूफान। तो बड़ी अपडेट लेकर आपके खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप रोज़ाना चाहते हैं कि मौसम के हाल से बाखबर रहें तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक सबसे पहले आज बुध के रोज़ मुल्क के अक्सर इलाकों में मौसम अबरालूद रहेगा। बालई, मैदानी, जनूबी, वस्ती, मगरबी हिस्सों में अक्सर मकामात पर बादल छाए रहने के इम्कानात मौजूद हैं। बारिशों के नए सिलसिले के ज़ेर असरात आज से बलूचिस्तान सिंध से शुरू हो सकते हैं, जिसके बाद बालई, शुमाली, मगरबी, जनूबी बलूचिस्तान, कोही सलेमान, मगरबी जनूबी सिंध में चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा में भी चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा में 16 से 20 मार्च के दौरान चित्राल, दीर, सोवात, मानसेरा, एबटाबाद, कोहिस्तान, शिंगला, बुनरी, हरीपुर, करक, पिशावर, कोहाट, चारसद्दा, न्यूशोरा, सोआबी, बाजोड़, खुरम, वजीरिस्तान, बन्नू और डेरा इस्माइल खान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। पंजाब में इस्लामाबाद 16 से 20 मार्च के दौरान मरी, गिलियात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जेलम, गुजरांवाला, गुजरात, हाफिजाबाद, मंडी बाल्दीन, सियालकोट, नारवाल और लाहौर। जबकि 17 शाम रात से 19 मार्च के दौरान फैसलाबाद, टोबाटिक, संग, जंग, कसूर, शेखापुरा, नाना कसाब, खोशा, मियांवाली, सरगोदा, मुल्तान, डीजी खान, बखर, लियाकोट, अद्दू, खानीवाल, साहिवाल, पाकपतन और भावलपुर में भी तेज आंधी, गर्द आलू हवाएं चलने के साथ बारिश के इम्कान हैं। इस दौरान सिंध में कराची, हैदराबाद, सक्खर, लारकाना, शहीद बेनज़ीराबाद में भी बारिश का इम्कान है।